तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज एक दिन मैं बाइक चला रहा था, चलाते चलाते इसकी चेन टूट गई। आज इसकी चेन भी बदलेंगे, चेन सेट, और आज इसकी सर्विस भी करेंगे। बाइक खुल रखी है, इसके साइड पैनल भी एक क्रैक हो गया था, उसे भी सही करेंगे। ये रही चेन सेट, देख रोल ऑन का लाए थे हम। ये रहा, ये पड़ा है 2100 रुपये का पड़ा है, और इसकी सर्विस भी करेंगे आज। सर्विस के लिए लिया है ऑयल फिल्टर, ये था ऑयल। ये ऑयल पड़ा 700 का, ये फिल्टर पड़ा है 230 का, और चेन क्लीन के तो लिए है। आज इसकी चेन सेट बदलते हैं, हम खुद बदलेंगे। ये चेन सेट बिल्कुल ख़राब हो गया इसका। ये पैडॉक भी मैं अभी करोड़ बाग से लाया था, ये 1700 का पड़ा था। अभी तो बाइक को खोलते हैं, करते हैं। ये रस आगे ये करवाएगा साथ में, और ये रहा। सबसे पहले टायर खोलना पड़ेगा, उसके लिए नट खुलेगा। तो भाई इसमें टायर में केमिकल डलवा रहा हूँ। तो भाई अब क्लीन कर दिया एकदम, ये नया स्प्रॉकेट लग गया, पुराना ये बड़ा। और अब ये भी लगेंगे, ये रबड़ कपलिंग रबड़ नया चमका दिया है इसको। यहाँ से भी बाइक, सारी बाइक पूरी चमका दी, इधर से भी, नीचे से भी, ये भी साफ़ कर दिया है एकदम। ये रबड़ लगा रहा है। चल तो भाई वाला भी स्प्रॉकेट लगा दिया तेरा। अब चेन की बारी है, चेन लगा रहा, डालो। अरे अम्मा यहाँ कुछ बाइक खराब हो गई। तो भाई चेन लगाने के बाद मिल। तो जब इंजन ऑयल डालता हूँ, उसके लिए इंजन ऑयल के लिए आपको ये खोलना पड़ेगा। ये वाला नट 19 नंबर से खुलेगा। ये मैंने खोल तो लिया, भाई इसे ढीला करना है। ये पाना लगाइयो, अब तो इससे खुल जाएगा वाला। हाँ अब देख लियो इसका फिल्टर कैसा लगता है, फिल्टर लगाते हैं। खुल गया। खुला थोड़ा सा रह गया। काला एकदम ऐसा लगेगा ना ये, क्या ऐसे लगेगा है। बदलते हैं अभी। तो आए था वॉल फिल्टर खोलते हैं। ये ऑयल फिल्टर खोलने के लिए इसके 3 नट खोलने पड़ेंगे, 8 नंबर के। चेन सेट तो लग गया, सर्विस हो रही है बस। अबे ये बड़ा लंबा है। हाँ तेल निकलेगा। तो वही दे रहा है इसका। तो इसमें रबड़ आती है, मैं सोच रहा था ये रबड़ नहीं लिया है। ये रहा इसका ऑयल फिल्टर। तो वही ऑयल फिल्टर का ढक्कन है आगे वाला,
इसे लगाते हुए ध्यान रखना जरूरी है, रबड़ जरूर लगनी चाहिए। ये यहाँ पे लगेगी, लगाइयो, ये रबड़ जरूर लगानी चाहिए। तो भाई ये ना नया फिल्टर ये लगाते हैं, ये इधर से नहीं लगेगा, ये इधर से, ये बाहर की तरफ रहेगा, ये अंदर की तरफ रहेगा इसका। ये लगा दिया, लगा तो भाई जी एक बड़ा वाला नट है, ये इधर की तरफ आएगा और दो छोटे दूसरी तरफ आएंगे। तो भाई टाइम है इंजन ऑयल डालने का। ये रहा मोटर, रुक जाओ, डाल लेगा। हाँ डल जाएगा, डाल के बाद मिलता है। गाइस इंजन ऑयल भी डल गया, अब इसका एयर फिल्टर साफ़ करते हैं, ये भी खोलने पड़ेंगे फिर बस सारा काम हो गया। हाँ तो भाई ये फिल्टर भी खोल के साफ़ कर दिया। फिल्टर की तो चेंज करने की ज़रूरत नहीं थी, कपड़ा मार देना अंदर, मार दो दिया तो गंदा हो रहा था, देखिए इसी भी कर दे था, इसके बाद में करेंगे बंद करके अब अंदर से देखियो सारा गंदा हो रहा था, टंकी पकड़ रखी है। ये फिट करते हैं जल्दी से बाइक को। तो गाइस काम तो हो गया बाइक का पूरा, ये लगा दी चेन सेट। चेन इसकी बहुत जल्दी ख़राब हो गई थी, मेरे 11,000 चलिए बाइक, 11,000 चलिए बस। टाइम टू टाइम मेंटेनेंस नहीं करा साकिब ने, इसलिए चेन इसकी जल्दी ख़राब हो गई। अगर आपको चेन ज़्यादा टाइम तक चलानी है तो टाइम टू टाइम मेंटेनेंस ज़रूरी है ना। हाँ बस यही था आज के ब्लॉग में।